विरुद्ध आवाज उठाना नागदा के पत्रकार को पड़ा महंगा। अमीनाबाद पारदी के सचिव द्वारा कवरेज करने गए नागदा के पत्रकार संजय शर्मा को चाकुओं से गोदकर जान से मारने की धमकी दी गई, जिस पर मंडी थाना द्वारा विभिन्न धाराओं में प्रकरण दर्ज किया गया। तो वहाँ पे शिकायतें मिल रही थी कि इस गाँव में बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार हुआ है और इसकी शिकायत मिल रही थी हमें। तो मैं और मेरा साथी गए थे वहाँ पे कवरेज करने के लिए। तो हमने इसकी जांच के लिए हमने ये पूछा आपको कि इसकी जो हमें शिकायत मिली थी मंत्रियों की, तो मंत्री को हमने फ़ोन लगाया। हमने इसके बारे में पूछा था कि आप के बारे में ऐसी शिकायतें हैं, तो आप इसके बारे में क्या कहना चाहते हैं। तो मुझे बहुत आप सबसे कहे थे तू कहाँ खड़ा है। मैंने बोला मैं आपकी ग्राम पंचायत में ही खड़ा हूँ और ऐसा ही मामला आया है कि आपने ग्रामीणों के विकास के लिए नाम से पैसा आया था वो निकाल लिया और विकास कोई किया नहीं। तो वो मेरे को बोले तू यहाँ पे आ जा, गोस्वामी टी स्टॉल पे आ जा और बोले वहाँ पे देख के बात करें। वहाँ गया तो मैं और मेरे साथ में गए तो हमसे बड़ी बहुत करने की बात की और अगर बोले मेरी खबर किसी तरह की खबर छपती तो बोले इतने चाकू मारूंगा, इतने चाकू मारूंगा गिरने तक पहुँच जाएगा और घर लोग उसके मार। घटना कितने बजे की थी? ये कल शाम की घटना है 6 से 7 के बीच। तो इसको लेकर आपने कहाँ कार्रवाई करी है? हाँ, मैंने एक आवेदन दिया था मंडी थाने में, क्योंकि मामला मंडी थाने का था गोस्वामी टी स्टॉल का। तो मैंने वहाँ पे मुझे एक आवेदन दिया। तो आवेदन पे कार्रवाई करते हुए हमारे जो पीआई साहब है श्याम चंद्र शर्मा जी, उन्होंने इस मामले को तुरंत संज्ञान में लेते हुए इसके ऊपर कार्रवाई करते हुए मामला दर्ज कर लिया और इससे एफआईआर कर दी। किन किन धाराओं में मामला दर्ज हुआ है सर? मामला जो दर्ज हुआ है एक तो 294 और 506, इन दो मामले में धाराओं में मामला दर्ज हुआ है। और अगर मेरे और मेरे परिवार के ऊपर किसी प्रकार की भी खरोच तक आती है तो इनकी जिम्मेदारी जो ये लोकेश सिंह गोरिया है, लोकेश सिंह जो है राठौर, जो ग्राम पंचायत पारदी के सचिव हैं मंत्री, अगर कुछ भी खरोच आती है तो ये जिम्मेदारी ये लोग